नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि कोरोना काल में ऑक्सीजन की कमी की वजह से काफ़ी लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा और ऑक्सीजन की कमी के कई कारण थे। न केवल ऑक्सीजन की सप्लाई की कमी थी, बल्कि लोगों के रहन सहन, खान पान और पोल्यूशन की वजह से भी ऑक्सीजन की मात्रा लोगों के शरीर में काफ़ी कम हो गई। जो लोग बड़े शहरों से जैसे एनसीआर के दिल्ली या बम्बई या अन्य जगह पर थे, वहाँ ऑक्सीजन की कमी ज़्यादा महसूस हुई क्योंकि वहाँ पोल्यूशन बहुत ज़्यादा था। हवा में काफ़ी मात्रा में डस्ट पार्टिकल्स होते थे, उसकी वजह से ऑक्सीजन की काफ़ी कमी हुई और काफ़ी लोगों को अपने जान से हाथ धोना पड़ा। दोस्तों, सांस से संबंधी कई और बीमारियां भी हैं, जैसे कि काली खांसी है और नॉर्मल खांसी होती है या दमा होता है या अन्य कई प्रकार की बीमारियां हैं जो कि सांस पर निर्भर करती हैं। इन सभी बीमारियों से निजात पाने के लिए आयुर्वेद में कई प्रकार के काढ़े बताए गए हैं, जिसमें एक कोरोना काल के लिए गरम मसालों से संबंधित और तुलसी इत्यादि का क्वाथ बना करके जो काढ़ा बनाया गया था वो काफ़ी कारगर साबित हुआ। उसको बाबा रामदेव जी ने भी काफ़ी लोगों को प्रिस्क्राइब किया और साथ ही जो उन्होंने कोडोनिल नाम के कैप्सूल चलाई थी वो भी लोगों को सांस संबंधी इम्यूनिटी प्रोवाइड करने के लिए ही एक कैप्सूल था। वो कोरोना का सीधा इलाज नहीं था, लेकिन लोगों की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए काढ़े और जो आयुर्वेदिक दवाइयाँ हैं काफ़ी कारगर साबित हुई। जबकि जो लोग काफ़ी गंभीर अवस्था में पहुंच गए थे उनको ज़्यादा फायदा नहीं हुआ, लेकिन आम जनता ने जिन्होंने भी काढ़े का उपयोग किया उनकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी बनी रही और उनको उसका इतना फ़ायदा हुआ कि कोरोना का बहुत ज़्यादा असर उनके स्वास्थ्य पे नहीं पड़ा और न ही उस कोरोना से कोई साइड इफ़ेक्ट हुए। दोस्तों, 2020 में जैसे ही कोरोना के लिए लॉकडाउन हुआ था और कई आयुर्वेदिक डॉक्टर्स ने या आयुर्वेदाचार्य ने या कई वैद्यों ने जो काढ़े के लिए बार बार कहा गया था, जिसमें कि जैसे कि तुलसी, अदरक, काली मिर्च, दालचीनी, अजवाइन इत्यादि का काढ़ा बना करके उसको पीने के लिए आग्रह किया गया था। दोस्तों, हमने भी अपने घर में उस काढ़े का उपयोग किया और मैं दावे से कह सकता हूँ कि वो काढ़ा हमारी इम्यूनिटी बढ़ाने में काफ़ी कारगर साबित हुआ। अक्टूबर 2020 में हमें सारा परिवार को कोरोना ने ग्रसित किया था, लेकिन उसका कोई बहुत बड़ा असर या कोई साइड इफ़ेक्ट वगैरह कुछ नहीं हुए और हम लोग 10-12 दिन में बिना कोई एलोपैथिक दवाई लिए स्वस्थ हो गए। यद्यपि कुछ एलोपैथिक विटामिन्स जैसे विटामिन सी या मल्टीविटामिन दिए गए, लेकिन मेरा ये अटूट विश्वास है कि जो हमने वो काढ़े का उपयोग किया था उस काढ़े से हम लोगों को काफ़ी फायदा हुआ। साथ ही दमा के मरीजों को भी इस काढ़े का बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है, क्योंकि काली मिर्च, दालचीनी, अदरक इत्यादि में काफ़ी एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और उनसे इंसान की इम्यूनिटी बढ़ती है। और दोस्तों, बात आती है कि ये काढ़ा कैसे बनता है। उस काढ़े को बनाने की पूरी विधि और उसके कैसे कैसे उसमें किस मात्रा में आपको विभिन्न मसालों का उपयोग करना है, उसके बारे में विशेष चर्चा मैं अलग से करूंगा और बनाने की पूरी विधि भी आपके सामने प्रस्तुत करूंगा। इससे पूर्व मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस काढ़े के बारे में काफ़ी लोगों में भ्रांति भी पैदा की गई कि काढ़े से जो है वो लीवर में गलत असर हो रहा है और उससे जो है वो लोगों को नुकसान ज़्यादा हो रहा है। दोस्तों, काढ़ा यदि सही ढंग से बनाया जाए और सही मात्रा में उसमें मसाले पड़े तो वो कभी भी किसी भी व्यक्ति के लिए नुकसानदायक नहीं हो सकता। उसमें ज़्यादातर लोगों ने उस काढ़े का उपयोग या तो अधिक मात्रा में किया या मसालों को सही ढंग से नियंत्रित रूप में नहीं डाला गया। कभी काली मिर्च की मात्रा ज़्यादा कर दी गई, कभी दालचीनी की मात्रा ज़्यादा कर दी गई या कभी अदरक बहुत ज़्यादा डाल दिया, तो उससे भी जो है मसाले का जो मिश्रण है और उसकी पोटेंसी है वो अलग अलग होती रही। उससे शायद किसी के लीवर को असर हुआ होगा। साथ ही कई लोगों ने दिन में कई बार जो इस टाइप का काढ़ा पीने की कोशिश की, इससे भी शायद किसी को नुकसान हो सका हो। लेकिन अति करने से नुकसान किसी भी चीज़ से हो सकता है। यदि कोई भी दवाई आप
मात्रा से ज़्यादा खाएंगे तो उसका असर ज़रूर होगा, उसका दुष्प्रभाव जरूर पड़ेंगे। लेकिन मेरा अटूट विश्वास है कि यदि आयुर्वेदिक काढ़ा सही मात्रा में और सही ढंग से, सही तरीके से उपयोग करेंगे तो उसका अवश्य आपको लाभ मिलेगा। दोस्तों, अब आइए मैं आपको इस काढ़े को बनाने की विधि बताता हूँ। दोस्तों, काढ़ा बनाने के कई प्रकार की विधियां हैं और भारत में यह काढ़ा मूलरिष्ट और कई किस्म के काढ़े होते हैं। तुलसी, अदरक इत्यादि का काढ़ा बना करके उसका अधिकतम फायदा मिले तो सबसे पहले आपको तुलसी की 5-7 पत्तियां उसके कलियों सहित निकालनी होंगी और उनको धो करके किसी स्टील या एल्युमिनियम के बर्तन में उबालना शुरू कर दें। आपको काढ़ा बनाने के लिए यदि 3 व्यक्तियों के लिए काढ़ा बनाना है तो 3 बड़े मग पानी के पतीले में डालिए। उसके ऊपर तुलसी की पत्तियां डाल दीजिएगा। तुलसी की पत्ती के अलावा आपको आधा चम्मच सौंफ, आधी चम्मच अजवाइन और 3 छोटी इलायची, 5 काली मिर्च और 3 लौंग, इन सभी को मिला करके एक साथ, उसके अलावा आपको 1 पीपली और कुछ ग्राम दालचीनी और 1 डंठल छोटी सी मुलेठी की। उसके अलावा आपको अदरक लगभग 1 इंच की गांठ, जिसको कि आप इन सभी इंग्रेडिएंट को इकट्ठा करके किसी उखली में या किसी इमाम दस्ते में अच्छी तरह से कूट लें। कूटने के लिए सबसे पहले आप अदरक को कूट लीजिएगा, क्योंकि वो बड़ा पीस होता है तो उसको छोटा बना करके उसके साथ ही बाकी छोटी छोटी सी चीज़ें जैसे काली मिर्च है, मुलेठी है या दालचीनी है, उन सबको साथ साथ कूट करके और उसी में सौंफ, अजवाइन और बाकी जितने भी चीज़ें हैं उनको मिला दीजिएगा और उसको अच्छी तरह से कूट करके फिर सब इकट्ठा करके उसको उबलते पानी में आप डाल दीजिएगा। अब दोस्तों, आपने देखा होगा कि उबलते पानी में हमने 3 मग पानी के लिए थे। उन 3 मग पानी को उबलने दीजिएगा और साथ में जो भी आपने मसाले डाले हैं, क्योंकि ये जो दालचीनी है उसमें भी आपके फेफड़े और खून को साफ़ करने की बहुत अच्छी ताकत होती है और यही चीज़ काली मिर्च है, इससे भी फेफड़े की सफाई होती है और साथ ही छोटी इलायची, पीपली इत्यादि जो आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में काफ़ी सहायक होती हैं, उन सभी को सही ढंग से कूट करके और इकट्ठा मिला करके उबलते पानी में डाल दीजिएगा। जब भी इसको पानी को उबलने दीजिएगा, कम से कम जब तक ये पानी उबल करके 1/4 न रह जाए तब तक आप उसका उबालते रहिए। दोस्तों, आपको ये मालूम है कि जितने भी ये इंग्रेडिएंट है ये आपके फेफड़ों की सफाई करेंगे, उनकी ताकत बढ़ाएंगे और जितने भी काली खांसी हो, दमा हो या कोरोना है, जितने भी सांस संबंधी बीमारियां हैं, उसका मुख्य कारण फेफड़े के कमज़ोर होना है, फेफड़ों की परत की कमज़ोरी होना है और सांस लेने में दिक्कत आने की वजह से ही इन बीमारियों से ज़्यादा नुकसान होते हैं। तो आपको इन सभी फ़ायदेमंद चीज़ें हैं जो उनको इस मात्रा में ही मिलाएं, क्योंकि इनकी मात्रा कम या ज़्यादा करने से या तो कम रहेंगी तो पूरा फ़ायदा नहीं मिल पाएगा, ज़्यादा रहेंगी तो वो कोई नुकसान कर सकती हैं, क्योंकि आपके लीवर में बहुत ज़्यादा यदि गरम मसाले की मात्रा पहुंच गई तो वो आपके पूरे शरीर को गर्मी ज़्यादा दे देंगी और लिवर पे भी प्रभाव पड़ सकता है, हाथ में किडनी पे भी प्रभाव पड़ सकता है। तो आपको इनको सीमित मात्रा में ही लेना चाहिए। इस पानी को उबलने दीजिए। जब काढ़ा जितना आपने पानी डाला था उसके 1/4 के बराबर रह जाए आप उसको निकाल दीजिएगा और निकालने के बाद उसको ठंडा करिएगा। ये देख लीजिएगा कि जो हमने ओरिजिनल 3 कप पानी डाले थे ये अब सिर्फ 1 कप के बराबर ही रह गया और उसमें बाकी चीज़ें भी हैं। इसको हम अच्छी तरह से छान लेंगे एक छन्नी से और छानने के बाद इसको थोड़ा सा कुछ देर के लिए खुली हवा में रख देंगे
ताकि ये कुछ ठंडा हो जाए, और जब ये हल्का गुनगुना रह जाए तब इसमें 1 चम्मच शहद मिलाएंगे। और उस शहद को मिलाने के बाद, क्योंकि शहद में भी बहुत बड़ी एंटीऑक्सीडेंट मात्रा होती है और वो आपके फेफड़ों के लिए बहुत ही ताकतवर होता है, तो शहद मिलाने के बाद आप तुरंत इसको। दोस्तों, आपने ये विधि पूरी तरह से देख ली। अब इसको मैं सेवन करने का तरीका भी बताना चाहता हूँ। इस काढ़े को सेवन करने के लिए आपको हमेशा ध्यान रखना है कि केवल भूखे पेट ही इसका सेवन होना चाहिए, और इसका सेवन करने के बाद आधे घंटे तक आपको कोई खाना या कोई भी स्नैक्स वगैरह या कुछ भी पानी तक भी नहीं पीना है, ताकि आधे पौने घंटे में आपके शरीर के सभी अंगों तक इसका फायदा पहुंच जाए और ये पूरी तरह से पाचन शक्ति को बढ़ा करके और आपके फेफड़ों को या किडनी को या हृदय को सभी को अपनी ताकत प्रदान कर दे। उसके बाद ही आप भोजन उसके बाद ले सकते हैं। दोस्तों, यह काढ़ा आपको काली खांसी में, दमा में, कोरोना में, किसी भी प्रकार के सांस की बीमारियों में बहुत ही फायदेमंद है, और इसका नित्य प्रति सेवन करने से कोई नुकसान नहीं। हाँ, यदि आप चाहें तो 1-2 महीने सेवन करने के बाद 5-10 दिन के लिए कुछ ब्रेक दे सकते हैं और उसके बाद फिर से शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, ये थोड़ा सा ध्यान रहे, भारत में गर्मियों के मौसम में इस काढ़े का सेवन अवॉइड करें, कुछ कम कर दें, और यदि इसके सेवन की ज़रूरत है भी तो काली मिर्च की मात्रा थोड़ी सी कम कर दें और अदरक भी सीमित मात्रा में डालें, जो कि मैंने यह विधि बताई है। सर्दियों के मौसम के लिए ज़्यादा कारगर है, गर्मियों के लिए इसको आधा करना पड़ेगा मात्रा को, और बाकी पकाने की बनाने की विधि सेम रहेगी। उसी विधि से बना करके आप इसका निरंतर सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, यह फायदे तो मैंने गिनवा लिए, थोड़ा सा इसके साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि आपको यह काढ़ा पीने के बाद एसिडिटी या कोई इसी तरह से जो है विकार उत्पन्न होता है तो आप इसका सेवन करना बंद कर दें। दोस्तों, ये आशा है कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। यदि आप अनुशासित ढंग से इस बताई गई विधि को अपनाते हैं और उसी हिसाब से सेवन करते हैं, आपको अवश्य उसका फायदा मिलेगा। दोस्तों, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, इसको लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों को भी इसकी विधि से अवगत कराएं, और आगे नए नए वीडियो मैं लाऊं जिसमें कि घरेलू नुस्खे होंगे या आयुर्वेदिक फार्मूले होंगे, उससे आपको लाभ मिलेगा। इसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।